ये स्मॉल फाइनेंस बैंक का क्रेडिट कार्ड मुझे अप्रूव हो गया। तो ये कुछ ऐसा रहता है रोज़ बेचते। तो ये कार्ड है आपका, सॉरी मेरा कार्ड है और इसमें कुछ ऐसे लिखा इधर रहता है, मैंने निकाल लिया था। और इसका लिमिट जो है ना मुझे सही मिला है, 60,000 लिमिट मिला है, विदाउट इनकम प्रूफ मिला है मुझे। तो अगर आप भी ओपन करना चाहते हो तो आप ओपन कर सकते हो इसको। अब अकाउंट ओपन कर लीजिए पहले, उसके बाद आपको मिल जाएगा ये कार्ड।